हाँ फिरदौसी, आसाम से हूँ। 3 दिन से। मैम बोलेगा 3 दिन, हाँ जरूर आना चाहिए। ऐसे नहीं, इस नेचुरल जगह जब नहीं देखा तो क्या देखोगे लाइफ में। ऑब्वियसली कश्मीर इज वेरी सेफ। heaven on earth. Heaven on- Definitely safe, yeah. and people here are so cooperative and actually they help us in every step. मैं डॉक्टर बदरुल हक असम से। आने से पहले थोड़ा एक अप्रहेंशन था, थोड़ा खौफ था, जा रहे नया जगह है। किस बात का खौफ था? यही था जो आज तक जो मेंटल माइंड जो सेटअप था, मेंटल सेटअप था उस हिसाब से। लेकिन आने का बाद तो लगा कि भाई जैसा हेवन है वैसा लोग है। सब कोऑपरेटिव है, एवरीवन इज सो कोऑपरेटिव। मेरा हिसाब से तो पहले कश्मीर आओ, ओके, और फिर या तो पहले विदेश जाके वापस कश्मीर आओ, आके देखो, कंपेयर करो। इट्स टोटली डिफरेंट, इट्स रियली हेवन ऑन अर्थ। Or you make a trip to Kashmir and you'll see the people out here are so beautiful, they are so good and they are so cooperative in everything. In every you can see that they doesn't even operate the things in front of the when you buy something that doesn't operate. Someone in one word or other that they always rate the thing according to its price. आना है, बहुत मस्त जगह है, हर जगह घूमो। सोनमार्ग, पहलगाम, दूधपत्री, एवरीवन इज कोऑपरेटिव। घर घर लगता है देख के आने जो मतलब लोगों के मन में डर रहता है ना, वो डर नहीं है। क्या कहना चाहते हो उन लोगों को? कोई डर नहीं है, कश्मीर आओ, इट्स ए वेरी ब्यूटीफुल प्लेस। एंड अगर नहीं आओगे वहाँ जिंदगी में एक बार भी, यू हैव मिस्ड एवरीथिंग। अच्छा है, बहुत अच्छा है। क्या कहना चाहते हो लोगों को इस वादियों में आने? हाँ आना चाहिए, ऑब्वियसली आना चाहिए। अगर कश्मीर नहीं आया तो क्या देखा लाइफ में। कितने सालों से आपका इच्छा थी कश्मीर आने के लिए? तो आ जाओ। बहुत सालों से। बेटा आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम लुज़ैना हक है। किस क्लास में पढ़ते हो? 6 में। कैसा आना हुआ यहाँ कश्मीर आपको? पता नहीं, ये तो मम्मी पापा का ही डिसीजन था। ओके, तो किसने सजेस्ट किया दूधपथरी आने के लिए? मेरे मामा ने। वो उन लोग को कश्मीर आना चाहिए। इधर का क्लाइमेट और सब कुछ बहुत अच्छा होता है। इधर का इंसान भी बहुत सुंदर और अच्छे होते हैं, सब एकदम अच्छे से सब कुछ करते हैं। ओके, आप यहाँ ये वादियाँ देख रहे हैं, क्या इससे पहले कभी ऐसा नज़ारा देखने को मिला है लाइफ में? नहीं, ऐसा तो नहीं देखा, पर इससे थोड़ा सिमिलर देखा। तो हमारे नॉर्थ ईस्ट में मेघालय नाम का एक जगह है उधर। ओके, बेटा आप अपना नाम बताइए। जी, मेरा नाम आर्शिया नफीसा हक है। कैसा फील हो रहा है वादियाँ देख के? और बहुत सुंदर जगह है। दूधपथरी में आके सबसे अच्छा कौन सा स्पॉट लगा? यही स्पॉट सबसे अच्छा लगा। जी हाँ, और लाइक क्या खास लगा आपको? ये वाटर बॉडी। हाँ वही की वाटर। वही। ओके, क्या मैसेज रहेंगे आपके स्कूल फ्रेंड्स को आने के लिए कश्मीर? कश्मीर तो आना ही चाहिए। और